अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है दोस्तों। अगर आपके पास ये मसला है, ये वीडियो एक मामूली सी वीडियो है आपके लिए, लेकिन ये बहुत कीमती है, क्योंकि बहुत लोग जब उनके पास ये मसला आता है तो वो इसका सेल या बैटरी चेंज करते हैं। हालांकि ये सेल या बैटरी का मसला नहीं है, और इसका मसला जो है वो इसके ऑन ऑफ स्विच का है। वो मैं आगे आपको सारा समझाऊंगा। और अगर आप इस मसले को हल करना चाहते हैं, फ़र्ज़ करें आप अभी काम सीख रहे हैं और अगर घर पे मुरम्मत करना चाहते हैं, तो आप इस तरीके से इसको रिपेयर कर सकते हैं। और इस तरीके से आप किसी भी एम्पलीफायर को, किसी भी डेक को आप बना सकते हैं। उसका ऑन ऑफ स्विच चाहे बड़ा हो या छोटा हो या पियानो किस्म का स्विच हो, यानी कि आप मुख्तलिफ़ किस्म के जो ऑन ऑफ बटन हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के डेक हैं, छोटे बड़े, बड़ी बैटरी वाले, छोटी बैटरी वाले, तो इसी तरीके से रिपेयर कर सकते हैं। बाकी आप वीडियो देखें और समझें। तो ज़्यादा साउंड चला नहीं सकते क्योंकि कॉपीराइट क्लेम आता है। तो आप देख रहे हैं इस तरह इस ऑन ऑफ स्विच को डायरेक्ट करने से, मैं ट्विज़र से डायरेक्ट करता हूं तो आप देख रहे हैं ये बिल्कुल ओके हो जाता है, आवाज़ सेट हो जाती है। तो यही सारा इशू होता है, सारा मसला यही होता है। आपने बस यही बटन चेंज कर देना है। बाकी मैं एलईडी टीवी का, एलसीडी का काम करता हूँ। आप मेरी शॉप में देख सकते हैं, काफ़ी सामान पड़ा है। और इसमें यानी कि साउंड वगैरह काफ़ी हरियाणा का सर्विस सेंटर मेरे पास है। वारंटी में अगर आपका मसला है तो आप मुझे ऑनलाइन भेज के आप यहाँ से रिपेयर करवा सकते हैं, और बिल्कुल कम कीमत में रियायती तौर पे आप रिपेयर कर सकते हैं। तो आप देख रहे हैं अब इसका ऑन ऑफ स्विच ये मेरा बेटा चेंज कर रहा है, वो मेरे साथ काम करता है। तो इसका ऑन ऑफ स्विच चेंज करते हैं, इसके बाद मैं इसका रिज़ल्ट तो थोड़ा आपको एंड पे दिखा दूँगा। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आ गई होगी। तो आपने मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है इस चैनल को, और फेसबुक पेज को भी फॉलो करना है। वहाँ पे आपको काफ़ी मालूमाती वीडियो मिलेंगी, यूट्यूब पे काफ़ी मालूमाती वीडियो मिलेंगी एलईडी एलसीडी के बारे में। तो आपने ज़रूर मेरे चैनल का विज़िट करना है, सारे चैनल पे जाना है। आपने बस ये नहीं कि सिर्फ़ एक वीडियो देख के फिर व्हाट्सएप नंबर माँगना है, का क्योंकि काफ़ी दोस्त व्हाट्सएप नंबर माँगते हैं, सॉरी। तो व्हाट्सएप नंबर मेरे चैनल में मौजूद है, आप वहाँ से निकाल सकते हैं। यहाँ पे मैं हर किसी को नहीं दे सकता, क्योंकि फिर मुझे बस यही काम करना होगा कि व्हाट्सएप पे लोगों को रिप्लाई देना होगा और व्हाट्सएप पे बात करनी होगी। बाकी आर्डियनिक साउंड के बारे में MH1212, 1515 बाकी काफ़ी वीडियो मेरे चैनल पे मौजूद है, आप वो देख सकते हैं। तो आप देख रहे हैं इस तरह आपने ऑन ऑफ स्विच चेंज कर देना है। ये तकरीबन 10-15 रुपए या 20 रुपए का आपको मार्केट में मिल जाएगा, और आपका इससे साउंड बिल्कुल ओके हो जाएगा। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आ गई होगी, और आपने वीडियो को ज़रूर लाइक किया होगा। थैंक यू। अपनी दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफ़िज़।